What is normality? Number of gram equivalents of solute dissolved per liter of solution. Per liter of solution. So normality is equal to number of gram equivalents of solute divided by volume of solution in ml multiply by 1000. Okay, कंदीप आपको यहां पे दिक्कत आएगी क्या, नंबर ऑफ ग्राम इक्विवेलेंट्स ऑफ सॉल्यूट फाइंड करने के लिए नंबर ऑफ ग्राम इक्विवेलेंट ऑफ सॉल्यूट इज इक्वल टू गिवन मास डिवाइड बाय इक्विवेलेंट mass, given mass divided by equivalent mass. Okay? Yes, sir. Let me take a minute. Yes, sir. Next is normality. In normality, number of gram equivalent, number of gram equivalent equal to molecular mass divides acidity or basicity, okay, or yes, sir, charge on cation or anion. केवल बोले हैं
So molecular mass divided by SCT or basicity, or we can say charge on cation or charge on anion. Now, what is acidity? Acidity is the number of OH negative ion released by an base in aqueous medium. Okay. For example, always acidity is in case of bases. For example, KOH, monobasic, KOH is a, or we can say acidity equal to 1, because there is one OH. In case of lime water, its acidity equal to 1. Okay? Yes, sir. Its acidity equal to 1. Now, next is next portion is in case of acids, it is basicity. Basicity, but what is basicity? Basicity, it's the number of H positive ions, released by an base in aqueous medium. Chandik here is it. For HCl, its basicity equal to 1. For H2SO4, its basicity equal to 2, because it will contain 2 H positive, here 1 for H positive. Got it? Yes, sir. Or in case of salts like FeCl3, here charge on cation is Fe3 positive, 3Cl. So equivalent weight equal to molecular mass divided by 3. Okay? Yes, sir. Because charge on cation is 3. Similarly, in case of peroxide, O2 tonicate, equivalent weight equal to molecular mass divided by 2. Okay? Yes, sir. Okay, Gandhi? Yes, sir. अच्छा कंदीप हमारा इसका इसके बाद हमारा पोर्शन क्या है इसमें सॉरी
ये जो था आपका पार्ट एम्पिरिकल फार्मूला और मॉलिक्यूलर फार्मूला तो कर लिया था ना हमने। यस सर। उसके क्वेश्चंस भी किए थे ना, एम्पिरिकल फार्मूला कैसे फाइंड करना है, मॉलिक्यूलर फार्मूला कैसे फाइंड करना है। यस सर। और साथ में मोल कंसेप्ट किया था लास्ट में। यस सर। नेक्स्ट वन इज नॉर्मलिटी इक्वेशन। आज लास्ट है, खत्म हो जाएगा इस चैप्टर। n1 b1 equal to n2 b2 and for mixture of solutions, for mixture of solutions n1 b1 plus n2 b2 equal to n3 into b1 plus b2. For mixture of solution with normality n1 comma n2 and volume b1 comma b2. ठीक है? Yes sir. Now molarity. Next part is molarity. Molarity, capital M. How we will calculate molarity? Number of moles of solute. Number of moles of solute dissolved per liter of solution. Per liter of solution is called molarity. Okay? Yes, sir. So in this case, molarity equal to number of moles of solute, number of moles of solute divided by 2 total volume of solution total. मार्केट का ऐसा कौन सा है? कौन सा क्या नहीं रहा है? कुछ क्या कर रहे हैं बच्चे? जो ठीक बोल रहा है नंबर ऑफ मोल्स ऑफ सॉल्यूट डिवाइड बाय टोटल वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन वन नल मार्केट का है यस सर। नाउ molarity equation. Molarity equation. Molarity equation. M1 B1 equal to M2 B2. M1 B1 equal to M2 B2. And for mixture. For mixture M1 B1 plus M2 B2 equal to M3 into B1 plus B2. Run the page and column. Yes, sir. Hello? Namaskar, sir. Namaskar. Badiya, sir. Badiya, aap sir. मेडिकल का सर 16,000 है, 40 डे एम्स तक के एग्जाम तक के लिए, नीट का एग्जाम पूरा जो कवर होगा। हाँ जी जी, जेई का भी करवा रहे हैं उसका तो, जेई मेंस तक के लिए, तो बच्चों के लिए उसमें 8,000 का पैकेज है वो।
हाँ जी हाँ जी, और उसमें अगर एनडीए तक का करना हो तो उसका भी 10,000 में है। हाँ जी हाँ जी, जी, आपने जैसे जो आपको उचित लगता है वैसे आपने देख लेना, कोई दिक्कत नहीं। अच्छा, तो हाँ जी हाँ जी मैं आपको सारी डिटेल में भेज दूंगा आपको, ना सेंड कर दूंगा। जी, ओके सर। ये आकाश वाले मार्केटिंग वाले ये भी काम साथ में कर रहे हैं, ये जो लोकल एडमिशन है लोकल एडमिशन हमें रेकमेंड कर रहे हैं, आकाश इस शो के लिए जो अफोर्ड नहीं कर पाता है आकाश अभी लोकल शॉर्ट टर्म कोर्स के लिए। हेलो, हेलो सर। हाँ कर दी। हेलो, यस सर m1 v1 प्लस m2 v2 इक्वल टू m3 इनटू v1 प्लस v2। यस सर। एंड हाउ टू फाइंड नंबर ऑफ मोल्स इक्वल टू गिवन मास डिवाइड बाय मॉलिक्यूलर। ओके, यस सर। नंबर ऑफ मोल्स इज इक्वल टू गिवन मास ऑफ मॉलिक्यूलर, नेक्स्ट पार्ट इज मोलैलिटी। मोलैलिटी मोलैलिटी स्मॉल एम नंबर ऑफ मोल्स ऑफ सॉल्यूट, नंबर ऑफ मोल्स ऑफ सॉल्यूट डिसॉल्व पर किलोग्राम ऑफ सॉल्वेंट मोलैलिटी। जी एक मिनट। यस सर। हेलो, हाँ जी, यस सर, यस सर, यस। Yes, sir. I am physical classroom at Aadhar Institute Hamirpur, Himachal Pradesh, and on live classes I am with the teaching ke bhakti as well as with the Vedanta. From last 2 years. Yeah. Okay. Resume or profile? Yeah, resume your CV. Yeah, I can send you that on your time. Okay, sir. Okay, sir. Yes, sir. I am in Himachal, sir. Hamirpur. ओके सर, सब टीजी कैंपस, टीजी कैंपस ही बोल रहा है। टीजी कैंपस आ रहा हूँ तेरे को, ये आपस में कर लेते हैं तो पता चल जाता है ना, तो रुका है इसका। मोडालिटी Number of moles of solute dissolved per kg of solvent is called molality, and molality equal to number of moles of solute divided by total weight of solvent
in kilogram multiply by okay? Yes, sir. So, molarity is independent of molarity is independent of temperature because it depends upon weight, and we know weight does not depend upon temperature. Okay? Yes, sir. लगा पता गंधी की है अच्छा क्लियर है ये यस सर कोई कंफ्यूजन इसमें नो सर नेक्स्ट इज मोल फ्रैक्शन मोल फ्रैक्शन सो इट इज अ फ्रैक्शन ऑफ कंपोनेंट It is a fraction of component. Fraction of component. And is a ratio number of moles of that component. Number of moles of that component total number of moles of solution K and V are two components x of a equal to na plus nb na plus nb always mole fraction is less than equal to 1 less than equal to 1 and sum of mole fraction of each component equal to 1 ठीक है गणित यस सर अब इसमें क्या रहेगा PPM. PPM means parts per minute. Parts per minute. Parts per minute. रणजीत दो मिनट के लिए वेट करना मैं वॉशरूम में कहता हूँ ओके सर इसका मैं फाइनल करता हूँ और क्या होगा इसे मैं विराम को भी विराम को सुबह उसके जो वो हमें अपने प्लेटफॉर्म है उसको बताने के लिए दिक्कत नहीं होगी कभी भी वो पीजी कैंपस स्पेशली काम महाराष्ट्र में कर रहा है विराम की जगह और में कर रहा है ये भी मैं काम कर रहा हूँ नॉर्मल तीन पाँच सौ हम कर सकते हैं ऐसे कर रहे हैं क्योंकि उस प्रोफाइल के वहाँ पे जो प्रोफाइल से तुम्हारी लिखने लगते हैं और उसमें फिर जो वहां पे नहीं ले सकता है यहाँ पे ले सकता है वहां पे ले सकता है तीन जगह से कुछ जो वहां पे नहीं लेने के लिए सिर्फ फी स्ट्रक्चर पे खेलने वाली बात आएगी तो वहां पे ले सकेगा वहां उसको वहां यहाँ पे ले सकता है ऐसी वैसे वो जो अंदर इंटरनल भी क्लास में उसी में करते हैं ना
हम आराम से अपना एक बैच का सब्सक्रिप्शन वगैरह जो अगर हम सीरियल भी कर सकते हैं अच्छे से और हमारा सारा जिस तरह से रहेगा ये मतलब कि तो वैसे तो जो टाइमिंग है हाँ हेलो यस सर सो केपीएम इक्वल टू 500 कंपोनेंट Total parts of solution into 10^6. Okay. Yes. So. Relation between percentage of solution percentage of solution density molecular mass and molarity. So molarity equal to percentage into density into 10 upon molecular mass. Okay. Yes, sir. So next is the relation between normality and molarity.
हेलो हेलो सर गंदी टेकन हेलो हाँ जी सर नमस्कार सर नमस्कार बढ़िया सर बढ़िया बढ़िया नहीं सर आवाज भी नहीं आई थी वो सर क्लासेस लगी हैं वो उसने नहीं लगाई है बाकी सभी बच्चों ने लगाई सभी बच्चों ने लगाई खाली उसी ने नहीं लगाई ये क्लास सर उसमें उनके बैच में अगर पांच बच्चे अगर दो बच्चे नहीं आ रहे तो वो बोल रही है कि कोई भी नहीं आया था उनके मेडिकल वाले इसमें ना सर सात बच्चे हैं ना ये तो दो बच्चे नहीं आते तो ये बोलती है कोई भी नहीं आया था मेरे को भी कल उसने यही मैसेज किया था जब मैंने यहाँ मैं एक्चुअली कल बाहर था तो मैंने फोन किया था तो बोला नहीं बाकी बच्चे तो सारे आए हैं हाँ जी पांच बच्चे थे सर हाँ जी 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 एक्चुअली सर मेरा खुद का अपना सर्कल रुक गया है ना मैं तब फोन कर रहे थे हम एक्चुअली हम अपना क्लोजिंग नॉर्मेलिटी इज इक्वल टू मोलारिटी इन टू बैलेंस ओके फिर बैलेंस इसका हेलो हेलो यस सर जी यस सर आ रही आवाज आ रही है यस सर तो ये तो था कंसेप्ट पार्ट हमारा फर्स्ट चैप्टर का सम बेसिक कंसेप्ट ऑफ केमिस्ट्री और इसका मैक्सिमम पार्ट हमारा सॉल्यूशन चैप्टर क्लास 12 के सॉल्यूशन चैप्टर में भी कवर होता है ओके सर मेथड ऑफ एक्सप्रेसिंग कंसंट्रेशन तो ये जो क्वेश्चंस हैं ये शॉर्टकट्स हैं टू कन्वर्ट नॉर्मेलिटी इनटू मोलैरिटी और कन्वर्ट मोलैरिटी इनटू नॉर्मेलिटी और ये रिलेशन भी बहुत ज्यादा यूज होता है टू फाइंड द मोलैरिटी व्हेन परसेंटेज ऑफ सॉल्यूशन डेंसिटी एंड मॉलिक्यूलर मास इज गिवन ओके सर ओके नाउ अब इसका क्या क्वेश्चंस करने हैं यस सर करते हैं क्वेश्चन ट्राई आपने किए थे क्या इसके क्वेश्चन से नहीं सर अभी तो नहीं किए मैंने पिछले कोई नहीं किया नहीं सर क्यों सर आज से करूंगा नहीं क्वेश्चन सॉल्व करने पड़ेंगे साथ साथ में यस सर फाइंड द मोलैरिटी ऑफ सॉल्यूशन molarity of solution when 14 gram of NaOH is dissolved to make 250 ml of solution करेंगे ये Yes, sir. Number of moles calculate करो इसके.
Yes, Sanjeev. Sir, 1 second. 14 grams. So 1.5 more. कितनी वैल्यू आ रही है? 1.5. वेट ऑफ कन्वेच इज 14 ग्राम. यस सर. मॉलिक्यूलर मास ऑफ कन्वेच इज इक्वल टू 40. यस सर. नंबर ऑफ मोल्स इज इक्वल टू 14 अपॉन 40. And molarity equal to 14 upon 40 into 1000 divided by 2. Volume into 1000. This is 4, 10, this is 1.4 more. Okay? Yes, sir. Find the molarity of solution. Molarity of solution. When 0.5 molar HCl of volume 200 ml is dissolved in 0.3 molar HCl of 400 ml. Find the final molarity of solution. करेंगे ये कौन सा solution लगेगा m1 v1 plus m2 v2 equal to m3 into v1 plus v2 और total v1 कितना आ जाएगा? Yes sir. So 1 second.
Sir, I don't get it. M1 is 0.5, V1 is equal to 200 ml. Yes, sir. And M2 is 0.3, V2 is 400. Ab laga bataiye. V2 is 400, okay. Light.
सर आप कर दो एक सेकंड सर एक सेकंड हो रहा है एक सेकंड कैलकुलेशन कर सर 0.3 मे बी जीरो पॉइंट थ्री सिक्स सर 0.36 यहाँ पे ही आ जाएगा ना कर्णवीर क्या सर एक मिनट एक मिनट एक मिनट यहाँ पे हमारे पास 0.5 इंटू 200 प्लस 0.3 इंटू 400 डिवाइड्स 600 इक्वल टू m3 सो ये कितना आ जाएगा 100 प्लस 120 डिवाइड बाय 600 220 डिवाइड बाय 600 यस सर 10 6 3 जब 18 4 6 6 36 m3 सो दिस इज m3 इज इक्वल टू 0.366 मोल यस सर यही आंसर ठीक है यस सर प्रदीप आपने क्वेश्चंस ट्राई करने हैं जो क्वेश्चन नहीं आएगा वो पूछना है इस तरह के क्वेश्चंस ओके सर इसी तरह से फाइंड द मोलैरिटी ऑफ H2SO4 when 400 gram of H2SO4 is dissolved in 2000 gram of water. Okay? Yes, sir. Perfect.